بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من تغاب آثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى حمد و ثنا تعریف و توصیف اور تمام طرح کی بڑائیاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے لائق اور زیبا ہیں وہی تمام جہانوں کا خالق و مالک و روزی رسا ہے اسی کے قبضۂ قدرت میں یہ ساری کائنات ہے جو چاہتا ہے کرتا ہے جو چاہا وہ کیا اور جو چاہے گا وہ کرے گا اس کے ارادے اور مشیت کو نہ کبھی بدل سکا ہے اور نہ کوئی بدل سکے گا بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے نیکیوں کو پسند کرتا ہے اور گناہوں سے نفرت کرتا ہے اس کائنات میں جو کچھ بھی کسی کے پاس ہے جو کچھ بھی سب اسی کا دیا ہے نبیوں کی نبوتیں اور رسولوں کی رسالتیں شہیدوں کی شہادتیں بزرگوں کی بزرگی عالموں کا علم اور مالداروں کا مال سب اسی کا دیا ہو سب اسی کا دیا کھاتے ہیں اور اسی کا دیا پہنتے ہیں نہ کوئی اس دنیا میں کوئی داتا ہے اور نہ اس دنیا میں کوئی اس کے علاوہ گنج بخش سارے خزانے اس کی مٹھی میں ہیں اور جو کچھ ملا ہے اسی کے دربار سے ملا ہے وہ جب چاہتا ہے فقیروں کو بادشاہ بنا دیتا ہے اور جب چاہتا ہے بادشاہوں کو در در بھٹکنے اور مانگنے پر مجبور کر دیتا ہے اس کے آگے نہ کسی کی خدائی ہے اور نہ کسی کی طاقت اور قوت ہے لا حول ولا قوة الا باللہ اگر کسی کے پاس کوئی طاقت ہے شکتی ہے مال کی ہو اثر رسوخ کی ہو علم کی ہو کسی بھی چیز کی ہو دی ہوئی اسی کی ہے انتم الفقراء ونحن الاغنیاء انسانوں تم سارے کے سارے فقیر ہو محتاج لاچار منگتے تمہارے پاس اپنا کچھ بھی نہیں ہے تم سب ہمارے در کے بھکاری ہو انتم الفقراء ونحن الاغنیاء اگر غنی ہیں مالدار ہیں صاحب قوت و عزت ہیں تو ہم ہیں اور ہم جسے دے دیں اس کے پاس کچھ ہو جاتا ہے کچھ مل جاتا ہے لیکن کچھ کمزور ہوتے ہیں تھوڑا سا ملنے پر بھی اچھلنے کودنے لگتے ہیں اور کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو اللہ رب العزت بہت کچھ دیتا ہے لیکن اس کے باوجود ہمیشہ اللہ رب العزت سے ڈرتے رہتے ہیں خائف رہتے ہیں خوف زدہ رہتے ہیں اسی سے مانگتے رہتے ہیں اسی کی جانب لو لگاتے ہیں اس کائنات میں جتنی خرابیاں ہیں ان خرابیوں میں سب سے بڑا سبب
मारिफत बारी ताला का है। मतलब हम अल्लाह रब्बुल इज्जत को और अल्लाह रब्बुल इज्जत की शान और जलालत को, उसकी अजमत और कुदरत को, उसके इख्तियार को कमा हक़हू जानते नहीं। अगर जान जाएं तो हम अल्लाह रब्बुल इज्जत के फरमा बरदार और हमेशा उससे डरने वाले बनकर रहे। जानते नहीं हैं तो हम गैरों के दरबार पर भी जाते, दरगाहों पर, आस्थानों पर जो भीड़ नजर आ रही है, इसका सबब क्या है? अल्लाह रब्बुल इज्जत को अच्छी तरह से इन विचारों ने जाना नहीं। ये जो कुछ मांगने के लिए यहां जा रहे हैं, इनको इतनी तमीज नहीं है कि किसके पास जा रहे हैं और किसको छोड़कर जा रहे हैं। जो असली दाता है, देने वाला है, पालनहार है, जिसके पास सब कुछ है, जिसके खजाने सारे के सारे भरे हुए हैं, उसको छोड़कर ऐसे के पास जा रहे हैं जिसके पास अपना कुछ भी नहीं। हद तो यह है कि उसकी जात भी अपनी नहीं है। जिसके पास जा रहे हो वो कहां से आया, कौन था? अल्लाह का बंदा, अल्लाह का गुलाम, उसका चाकर, उसकी मखलूक, लाचार, उससे मांगने वाला, उसके सामने हाथ फैलाने वाला, उसी के सामने दामन पसारने वाला। आज तुम जाकर उससे मांग रहे हो जो खुद मोहताज हो गए दूसरे का, भला उससे मदद का मांगना क्या? उससे क्यों ना मांगो जो ये कहे बियद कल खैर, बियद कल खैर इन्नका अला कुल्ली शैइन क़दीर, जो ये कहे बियदिहिल मुल्क वहुव अला कुल्ली शैइन क़दीर, तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, सारा मुल्क, सारी कायनात उसकी मुट्ठी में है, कोई उसके कब्जे से बाहर नहीं है। नबी, वली, पीर, पैगंबर, शहीद, मुकर्रब, बारगाह इलाही, फरिश्ते, बड़े बड़े इबादत गुजार जिन, ये सब भी उसके दरबार के भिखारी हैं, मोहताज और मंगते। इनके पास जो कुछ भी है वहीं से मिला, उसी ने दिया है, तब इनको ये दर्जे, ये मर्तबे, ये ताकतें, ये चीज़ें मिली हैं। अगर वो ना दे तो किसी को कुछ ना मिले। और वो चाहे तो छीन ले, कोई कुछ नहीं कर सकता। जिस खानदान ने इस हुकूमत में, इस हिंदुस्तान पे एक लंबे अरसे तक हुकूमत की, और जिन्होंने इमारतें बनवाई तो यूं लिखवाया कि अगर फिरदौस बर्रुए जमीनस्त हमीनस्तो हमीनस्तो हमीनस्त, कि अगर दुनिया में जन्नत कहीं है तो यही है, यही है, यही है। जिन्होंने अपने आप को जिल्ले इलाही कहलवाया, जिन्होंने यह तसव्वुर दिया कि कानून हमारी जुबान से निकलने वाले
अल्फाज का नाम है। कहाँ है आज, कहाँ है वो जल्ले इलाही कहलवाने वाले, दीने इलाही और अकबर शाही चलाने वाले कहाँ हैं, उनके खानदान के लोग कहाँ हैं? कोई तकरीबन 10-12 साल का अरसा हुआ, अखबारों में आया कि मुगलिया खानदान के कुछ शहजादे और कुछ शहजादियाँ कलकत्ता के रोड पर ऑन रोड चाय की दुकान लगाकर अपना गुजारा कर रहे हैं। और एक शहजादी ने एक गैर मुस्लिम सिख से शादी कर रखी है। ये कौन है? मुगल सम्राट की औलाद, उसके लिए कोई हैसियत नहीं रखती किसी, जब चाहे पकड़ ले और जब चाहे रस्सी ढीली छोड़ दे, उसका इख्तियार ही हमें सिखाता है कि हम उसके साथ कैसे पेश आए। अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वत्तस्लीम, अल्लाह के महबूब, प्यारे, दुलारे, चहीते, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह से सबसे ज्यादा डरने वाले। ये तो प्यारे, ये तो दुलारे, ये तो महबूब हैं, इन्हें डरने की क्या जरूरत है? लेकिन वो कहते हैं कि हम तुम सबसे ज्यादा अल्लाह से डरते हैं। याद करो उस हदीस को जो बहुत बार सुनी होगी आपने, कि तीन सहाबी रसूल अकरम के घर गए, आपकी गैर मौजूदगी में दिनों रात के मामूलात के बारे में पूछा, तफसीलात बताई गई, उनको लगा कि ये इबादत तो बहुत कम है। और फिर ये कहकर एक साहब रात भर नमाज पढ़ा करूंगा, आज से दिन भर रोजा रखा करूंगा, हर दिन किसी दिन रोजा नागा नहीं करूंगा। और एक साहब ये कहकर कि बीवी बच्चों ही की वजह से हम इबादत इलाही से गाफिल हैं, इस चक्कर से निकल जाएंगे, बीवी बच्चे नहीं रखेंगे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अज़वाज मुताहरात ने बतलाया कि ऐसे ऐसे आपके कुछ साहबा आए थे, ये पूछ रहे थे, हमने ये जवाब दिया, तो ये कहकर गए हैं, तो आपने इंतज़ार नहीं किया कि असर की नमाज होगी, सब लोग आएंगे तो मैं बता दूंगा बात ऐसी गलत है? ये इंतज़ार नहीं किया कि मगरब की नमाज में बता दूंगा, ईशा की नमाज में बता दूंगा? उसी वक्त फौरन वापस हो गए। हजरत बिलाल को हुक्म दिया, जमा करो लोगों को। मदीने में ऐलान हुआ सलातु जामिया, लोग अपने घरों को, अपने कारोबार को, अपने तमाम जिन चीज़ों में मशगूल थे उनको छोड़ छाड़ के मस्जिद में हाजिर हो गए। वही बहुत ही अहम बात, या तो कहीं फौज कशी होने वाली है, या किसी ने हमला कर दिया है, या कोई बहुत ही बड़ी खबर आई है, सारे काम छोड़ छाड़ के मस्जिद में। जब सब लोग आ गए, रसूल अकरम ने ज़िक्र फरमाया कि ऐसे ऐसे लोग कर रहे हैं, और इन तमाम को बताने के बाद कि मैं रोज़ा भी रखता हूँ, नहीं भी रखता, रात को सोता भी हूँ, नमाज भी पढ़ता हूँ, मेरे बीवी बच्चे भी हैं, लेकिन अल्लाह की इबादत भी करता हूँ, एक लफ्ज़ फरमाया, इन्नी अत्काकुम लिल्लाह व अख्शाहु लह, मैं तुम में सबसे ज़्यादा तकवे वाला और सबसे ज़्यादा अल्लाह से डरने वाला हूँ। कौन है ये? लोग तो कहते हैं कि ज़मीन बनाई गई उनके लिए, ज़मा बनाया गया उनके लिए, अगर वो ना होते तो कुछ भी ना होता। उन्होंने, उनकी वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सब कुछ ये बनाया है, तो दर्जा और मर्तबा जितना चाहो तुम बढ़ा लो। लेकिन वो क्या कह रहे हैं,
वो कह रहे हैं कि मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत से तुम सबसे ज्यादा डरता हूं। अल्लाह अकबर, अल्लाह से डरते नबी अकरम, आप तो महबूब हैं, महबूब को डरने की क्या जरूरत है? आप तो प्यारे हैं अल्लाह के, दुलारे हैं अल्लाह के, नबुव्वत दी, रिसालत दी, सारे नबियों का सरदार बनाया, सारी कायनात का सरदार बनाया आपको, इसके बावजूद डरते हैं क्यों? क्यों डरते हैं? हम डरते हैं क्या? हमें तो डर लगता ही नहीं अल्लाह ताला से, हम तो अल्लाह से डरते ही नहीं, गुंडे से डरते हैं, बदमाश से डरते हैं, बद अखलाक से डरते हैं, एमपी से डरते हैं, एमएलए से डरते हैं, पुलिस वाले से डरते हैं, बदचलन बदमाश से डरते हैं, लेकिन अल्लाह से नहीं डरते। हर एक से डर लगता है हमको, लेकिन अल्लाह से नहीं लगता। क्यों? नहीं, अल्लाह से क्या डरना, वो तो रहमान है, रहीम है। तो ये बात अल्लाह के रसूल नहीं जानते थे? कुरान में अल्लाह रब्बुल इज्जत कह रहा है इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह रब्बुल इज्जत से सबसे ज्यादा डरने वाले कौन लोग हैं? उलमा हैं। उलमा तो आजकल हम देख रहे हैं ऐसे हैं वैसे हैं, जब हम तबसरा करने बैठेंगे उलमा पर तो उनको जहन्नम से इधर नहीं छोड़ेंगे जब तक दाखिल नहीं कर देंगे, छोड़ेंगे नहीं, सारी खराबियां इन्हीं में हैं। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या कह रहा है? एक तबसरा हमारा है उलमा के बारे में और एक तबसरा अल्लाह रब्बुल इज्जत का है कुरान शरीफ में कि अल्लाह रब्बुल इज्जत से सबसे ज्यादा ये डरते हैं। क्यों, कैसे डरते हैं? अल्लाह रब्बुल इज्जत को सबसे ज्यादा उलमा जानते हैं। वो क्या है, उसका इख्तियार क्या है, वो क्या कर सकता है, उसकी ताकत क्या है, उसकी कुव्वत क्या है, उसने क्या बनाया हुआ है, कैसी कैसी सजाएं रखी हुई हैं, जितना जिसकी मालूमात इस सिलसिले में वसी है उतना ही ज्यादा वो अल्लाह रब्बुल इज्जत से डरता है। और जिसकी मालूमात जितनी कम है उतना ही अल्लाह रब्बुल इज्जत से नहीं डरता, बेखौफ होकर जिंदगी गुजारता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से कुर्ब और नजदीकी का जरिया है खौफ इलाही, अल्लाह रब्बुल इज्जत से डरना। अल्लाह रब्बुल इज्जत के महबूब बनना चाहते हो, करीबी बनना चाहते हो, अल्लाह की मोहब्बतें हासिल करना चाहते हो तो अल्लाह रब्बुल इज्जत से डरना सीखो, उसका खौफ दिल में पैदा करो, उसके बनाए हुए जहन्नम को याद करो, पुल सिरात को याद करो, कब्र के अजाब को याद करो, कब्र में सांप और बिच्छू और जहन्नम की खिड़की कहाँ होती है? ये सब ऐसा ही है, इल्म नहीं है ना, इसलिए मजाक उड़ा रहे, इसलिए मजाक उड़ा रहे हो। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि जब आदमी मर जाता है और दुनिया में ऐसे ही जिंदगी गुजारता रहा तो कहता है रब्बिर जिउनी, रब्बिर जिउनी, अल्लाह मुझे दोबारा दुनिया में लौटा दे। क्या करेगा दुनिया में जाकर? 60-70 साल की इतनी लंबी जिंदगी गुजार के आया है, अब दोबारा दुनिया में जाना चाहता है, दुनिया में क्या करेगा? तो अब कह रहा है लाली आमल सालिहन फीमा तरक्त, परवरदिगार जो कुछ भी मैं छोड़कर आया हूं ना, माल दौलत जमीन जायदाद पैसा कौड़ी बैंक बैलेंस ये वो सब कुछ सब तेरे रास्ते में खर्च कर दूंगा। अब तो देख लिया ना मैंने, दुनिया में लोग मुझे बहकाते थे मियाँ कब्र का अजाब तो होता ही नहीं, बहस कर लो सुबह से शाम को, रसूल कहे कब्र का अजाब बरहक है, सहाबा किराम माने बरहक है, ताबेईन तबा ताबेईन इमामान दीन मुहद्दिसीन सब इत्तेफाक करें कि ये इजमाई और इत्तेफाकी मसला है, इख्तलाफ की इसमें गुंजाइश नहीं है। हम कह हमारी अकल में तो नहीं आता, हमने तो बहुत सारी कब्रें देखी, खोदी गई कभी कभी कब्रों में,
लोगों की किसी की टांग की हड्डी, किसी के सर की हड्डी, किसी का कुछ निकलता है, ना कहीं खिड़की निकलती है ना कहीं कुछ और निकलता है। इस अहमक और बेवकूफ़ को इतनी तमीज़ नहीं कि ये जो दो कब्र खोद रहा है ये दुनिया में खोद रहा है। और ये आदमी जहाँ पहुँच गया है वो आलम बरज़ख़ है, वो जो कुछ भी हो रहा है उस पर वो आलम बरज़ख़ में हो रहा है और तू उसको दुनिया में देखना चाहता है। दुनिया में रहते हुए कोई आदमी आलम बरज़ख़ में पहुंच जाए नामुमकिन है। जैसे हम आलम आखिरत में नहीं जा सकते, ये तीन बड़े आलम हैं। ये आलम दुनिया है, आलम दुनिया में आने से पहले भी हम एक आलम में थे, बहुत सारे नामों से लोग उसको याद करते हैं, आलम अरवा एक छोटा सा नाम। कोई बता सकता है कि आलम अरवा में आप कहाँ थे और वो आलम कैसा है, वहाँ पर रहने सहने के क्या हाल चाल हैं, खाने पीने के क्या मामलात हैं, बिल्डिंगें कुछ बनी हुई हैं नहीं बनी हुई हैं, कैसा है क्या है, किसी को मालूम है, किसी को याद है, नहीं जानता। जहाँ से आ रहा है वहाँ की तो जानता नहीं, जहाँ भी गया नहीं है वहाँ की बात कर रहा है। जब तक दुनिया में है तो दुनिया की जानता है, तुझे और कुछ नहीं मालूम। जब दुनिया से जाएगा, आंख बंद होगी, तो आलम बरज़ख में पहुंचेगा, तब जाकर ये वह सब कुछ होगा और वहां पर देखेगा, तब कहेगा रब्बि अर्जिउन, मुझे लौटा दे परवरदिगार दुनिया में, मैं अब वहां पर जाकर, अब तो देख लिया ना मैंने आंखों से देख लिया, कानों से सुन लिया अजाब कैसा होता है और सांप बिच्छू कैसे होते हैं और जहन्नम कैसी है, उसकी खिड़की क्या है और क्या है क्या नहीं है, अब दुनिया में दोबारा भेज दे, कभी गुनाह नहीं करूंगा, कभी नमाज नहीं छोड़ूंगा, कभी बुराई के करीब नहीं जाऊंगा। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से जवाब क्या मिलता है, कल्ला इन्नहा कलिमतुन हुवा काइलुहा वमिन वराइहिम बरज़खुन इला यौमि युबअसून, हरगिज नहीं, कल्ला ऐसा हरगिज नहीं होगा, यहां आने के बाद दोबारा तुझे दुनिया में भेज दिया जाए नहीं होगा। और दुनिया में जाने के लिए एक बरज़ख़ हमने बनाई है, एक आड़, एक रुकावट, एक दीवार। बरज़ख़ में आ जाने के बाद किसी को दुनिया में जाने से माने है ये रुकावट, ये बरज़ख़ है, ये आड़ है, यहाँ की चीज़ वहाँ नहीं जाती, वहाँ की चीज़ यहाँ नहीं आती, जब तक दुनिया को छोड़ ना दे आदमी बरज़ख़ में नहीं जा सकता। खौफ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का, ये हमारे ईमान का हिस्सा है, इसीलिए बा सलफ से मनकूल है, अल ईमान बैन अल खौफ वर रजा, खौफ और उम्मीद के दरमियान ईमान है। ईमान को आप समझना चाहते हो तो ईमान नाम है उस कैफियत का जो अल्लाह रब्बुल इज्जत के अजाब का डर तुम्हारे दिल में बैठा हुआ हो और उसकी रहमतों की उम्मीद लगी रहे। खौफ से ऐसा भी ना हो जाए कि तुम उसकी रहमतों से ना उम्मीद हो जाओ और उसकी रहमतों को देखकर ऐसा भी ना हो कि बेखौफ होकर गुनाह पे गुनाह किए चले जाओ। जब गुनाह करने के लिए निकले तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का डर हमारे पैर रोक दे, और जब शैतान हमें नाउम्मीद करे अल्लाह की रहमतों से तो उसकी रहमतें हमें रास्ता दिखाएं कि नहीं
وہ بہت رحیم و کریم. میں نے قرآن شریف کی ایک آیت کریم آپ کے سامنے رکھی تھی, ذکر کیا اللہ رب العزت نے دو طرح کے لوگوں کا. اس دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں یہ دو طرح کے, ایک نظریہ ہے دنیا کا, ایک نظریہ ہے آخرت کا. فَأَمَّا مَنْ تَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. جس آدمی نے طغیان و سرکشی کی زندگی گزاری, طغیان و سرکشی کی, اللہ کی بات نہیں مانی, رسول کی بات نہیں مانی, قرآن کی بات نہیں سنی, حدیث کی بات نہیں سنی, جو من میں آیا وہ کیا, یہ ہے طغیان کی زندگی گزارنے والا آدمی. ارے ہاں ٹھیک ہے بھی, ارے ہاں ٹھیک ہے, دیکھ لیں گے. کیا دیکھ لو گے بھی, کیا ہو تم, تم کیا دیکھ لو گے؟ تم ایک مکھی کو نہیں دیکھ سکتے. تمہاری حیثیت کیا ہے؟ بیٹھے بیٹھے چلتے چلتے ذرا سی سانس رک جائے تو ایک قدم نہیں بڑھا سکتے. لقمہ منہ کی طرف لے جا رہے تھے اور حکم اللہ رب العزت کا آ جائے تو ناممکن ہے کہ یہ لقمہ منہ میں ڈال سکو. تم اپنے آپ کو دیکھو تو تم ہو کیا, تم کس کو دیکھنے کی بات کر رہے؟ جہنم کو دیکھنے کی, فرشتوں کو دیکھنے, اللہ کے عذاب کو دیکھنے کی؟ توبہ کرو, توبہ توبہ کرو, کبھی ایسی بات زبان پر نہ لاؤ. تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے, تم مکھی سے بھی زیادہ کمزور ہو. اللہ رب العزت کی پکڑ کے سامنے تمہاری کوئی حیثیت نہیں. نمرود اپنے آپ کو خدا کہلواتا تھا, جنت بنائی, جتنی چیزیں اس نے سنی تھی کہ جنت میں یہ ہے, جنت میں یہ ہے, ساری چیزیں اپنی بنائی ہوئی جنت میں بنوائی, رکھوائی اور انتظام کرایا. جب انجینئر نے آ کے بتلایا کہ جنت تیار ہو گئی, آپ آ کر دیکھ سکتے ہیں, تو چلا بڑے کر و فر سے, تکبر و غرور کے ساتھ. کیا ہوا, ایک پیر رکھا تھا, دوسرا پیر رکھنے کی مہلت نہیں دی اللہ رب العزت نے. اپنے آپ کو خدا کہلواتا تھا. فرعون جب ڈوبنے لگا دریا قلزم میں تو کہنے لگا آمنت برب موسیٰ و ہارون, میں موسیٰ و ہارون کے رب پر ایمان لا رہا ہوں, پروردگار اب مجھے چھوڑ دے, معاف کر دے, بخش دے زندگی. کہتا تھا نا ربکم الاعلی یا حامان ابن لی سرحا لعلی اطلع الی الہ موسیٰ. حامان اس کا وزیر, ذرا ایک ٹاور تو بناؤ اونچا سا, ذرا چڑھ کے دیکھیں یہ موسیٰ جس رب کی بات کرتے ہیں یہ ہے کتنے بیچ میں, ہے کہاں. یہی آدمی جو اتنی بڑی بڑی باتیں کہتے ہیں, نا ربکم الاعلی کا نعرہ لگاتا ہے. جب اللہ رب العزت کی پکڑ آئی اور گپچپ گپچپ کرنے لگا تو کہنے لگا آمنت برب موسیٰ و ہارون, یہ نہیں کہا آمنت باللہ, یہ نہیں کہا آمنت برب العالمین. کیوں, شک ہو سکتا تھا, شبہ ہو سکتا تھا کہ شاید اپنے آپ کو یا کسی اور کو رب کہہ رہا ہے, اس لیے شک و شبہ کو دور کر کے کہا کہ اس رب کو مانتا ہوں جس کو موسیٰ مانتا ہے, جس کو ہارون مانتا ہے. کسی کی نہیں چلتی جب پکڑتا ہے وہ. اسی لیے رسول اس کائنات میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرتے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں بیٹھے رہتے, اچانک تیز آندھی چلتی تو گھبرا اٹھتے, دعائیں پڑھنے لگتے,
किस लिए? कहीं अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अजाब न भेजो। बादल आते, घटाएं उठती तो घबरा जाते, दुआएं पढ़ते अल्लाह रब्बुल इज्जत से, माफी तलब करते, इस्तग़फार करते, उसकी हम्द सना करते। लोगों ने एक बार कहा, अल्लाह के रसूल ये तो रहमत की घटाएं उठ रही हैं। कहा, ऐसे ही तुमसे पहले एक कौम और गुजरी थी, उसके ऊपर जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अजाब भेजा था तो ऐसे ही घटाएं उठी थी, और उन्होंने भी यही कहा था कि ये रहमत की घटाएं हैं, जल थल कर देंगी। लेकिन उन घटाओं के अंदर उनकी मौत थी, उनकी हलाकत थी, उनकी बर्बादी थी, उनका नामो निशान मिटा था। अल्लाह रब्बुल इज्जत से डर। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार एक नौजवान बीमार था, उसकी इयादत के लिए तशरीफ ले गए। जाकर देखा, उसको दुआएं दी और पूछा, कैफ तजिदु नफ्सक, ए नौजवान क्या महसूस कर रहे हो, कैसे हो? फरमाया, अल्लाह के रसूल, अल्लाह रब्बुल इज्जत का डर दिल पर कब्जा कर चुका है, लेकिन उसकी रहमतों से उम्मीद लगाए हुए हो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हुए, फरमाया, जिस आदमी को ऐसे वक्त में, जिस वक्त में ये है दुनिया से चल चलाओ का वक्त, अगर ये दो चीज़ें मिल जाएं, एक अल्लाह का खौफ और एक अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमतों की उम्मीद, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का बड़ा करम, बड़ा एहसान उसके ऊपर है, वो कामयाब हो गया। अल्लाह का खौफ, उसकी पकड़, जहन्नम का खौफ, तो उसको तौबा की तरफ ले जाएगा। तौबा करेगा, परवरदिगार दुनिया से जा रहा हूँ, गफलत में ज़िंदगी गुजारी, माफ़ कर दे, ज़िंदगी को मैंने समझा नहीं, तेरी इबादत नहीं की, तेरे नबी की बात जैसे मानना चाहिए थी नहीं मानी परवरदिगार, अब दुनिया से चल चलाओ का वक्त है, माफ़ कर दे परवरदिगार। और रहमतें, इन रहमतों के सहारे शैतान के वरगलाने से बच सकता है इंसान, कि शैतान ऐसे वक्त में आकर इंसान को धोखा देता है और उसको बेईमान करते उसकी आखिरत ख़राब कर देता है। हज़रत इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह के साहबजादे हज़रत अब्दुल्ला बयान करते हैं, अब्बा जान, आखिर वक्त में गफलत हो जाती, लेकिन जैसे ही कुछ होश बेदार होते, फरमाते, ला बादो ला बादो, हम लोगों की समझ में नहीं आ रहा बात क्या कह रहा है, ला बादो ला बादो, ला बादो ला बादो, यानी अभी नहीं, अभी नहीं, मैंने जुरत करके, हिम्मत करके पूछा कि अब्बा जान आप क्या कह रहे हैं, लाबादो लाबाद। फरमाए, बेटा शैतान आया था और वो कह रहा था कि अहमद, इतनी लंबी जिंदगी गुजारी तुमने, तुम मेरे चक्कर से, मेरे जाल से बच गए, तुम कामयाब हो गए, तुम मेरे जाल में नहीं फंसे, मैं तुम्हें बहका नहीं सका, तुमसे गुनाह नहीं करवा सका, तो मैं उससे कह रहा हूँ लाबादो लाबादो, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी खतरा बाकी है। और हो सकता है कि ये बातें जो तू कह रहा हो ये भी तेरे जाल का हिस्सा हो, तेरी शरारत का हिस्सा हो, तेरे बहकाने का हिस्सा हो, अभी नहीं, जब तक जान में जान बाकी है, तेरा खतरा, तेरी तरफ से खतरा बाकी है, मौजूद है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, एक आदमी आखिरी वक्त बच्चों को जमा किया,
अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसको बहुत माल दिया था, बच्चों को जमा किया, मुसलमान था। पूछा, ये बतलाओ कि मैं कैसा बाप था तुम्हारे लिए? सारे बच्चों ने बहुत तारीफ की, आपके क्या कहने, आपने हमारा ये ख्याल रखा, वो ख्याल रखा, ऐसा किया, वैसा किया। कहा, अगर मैं एक बात कहूँ तो करोगे? आखिरी वक्त है, बाप की तमन्ना है, क्यों नहीं करेंगे, ज़रूर करेंगे। तो कहा, देखो, ज़िंदगी मैंने बहुत बेतरतीबी से गुजारी, कभी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से डरा नहीं, उसका खौफ दिल पर ऐसे तारी नहीं हुआ कि इबादत करता, इबादत नहीं की। अब मैं इस वक्त में हूँ, अगर मैं मर गया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे बहुत अज़ाब देगा, लिहाजा मेरी वसीयत है तुम्हारे लिए, जब मैं मर जाऊँ तो तुम बहुत सारी लकड़ियाँ जमा करके मुझे, मेरी लाश को रख के जलाना, और जब जल के मैं, मेरी लाश पूरी कोयला हो जाए, फसकूनी, तो उसको पीसना, रगड़ना, उसको राख की तरह से बना लेना, फिर जब बहुत तेज की आंधी चले तो उस आंधी में उस राख को उड़ा देना। अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझे पकड़ा तो बहुत अजाब देगा मुझे। बच्चों ने वैसे ही किया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुक्म दिया, जमीन को सारी राख जमा कर, सारी राख जमा की। वो आदमी अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने खड़ा है, पूछा, ऐसा क्यों किया तूने? कहा, परवरदिगार, दुनिया में बड़े गुनाह किए थे मैंने, तूने मुझे माल दिया, दौलत दी, नेमतें दी, तमाम तरह की एहसानात तेरे, लेकिन कभी एहसान का बदला नहीं चुकाया, डरता था तुझसे, परवरदिगार तेरे डर की वजह से मैंने ऐसा किया। अल्लाह रब्बुल इज्जत को उसको ये बात अच्छी लगी, पसंद आई, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको माफ़ कर दिया। डर, खौफ, अल्लाह रब्बुल इज्जत का ये बहुत बड़ी नेमत है। जो बंदे अल्लाह रब्बुल इज्जत से डरते हैं वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमतों को हासिल करते हैं। तो मैं जिक्र कर रहा था कि एक तबका तो इंसानों का ऐसा है जो तुगयान की ज़िंदगी गुजारता है, और एक तबका ऐसा है, व अम्मामन خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى। ये दूसरे लोग ऐसे, इनका नज़रिया ऐसा है, हमेशा जब भी कोई काम करने के लिए खड़े होते हैं तो सोचते हैं कल को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने जब हम खड़े होंगे और वो हमसे पूछेगा ऐसा क्यों किया, तो हम क्या जवाब देंगे। इसलिए बुराई करने से रुक जाते हैं, वनहन नफ्सानिल हवा, और ख्वाहिशात नफसानी से बाज रहते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है, फ़इन्नल जन्नत हियल मावा, ऐसे लोगों का ठिकाना है जन्नत। तो दो तरह के लोग हैं, एक अल्लाह रब्बुल इज्जत की आखिरत से बेपरवाह होकर दुनिया ही को सब कुछ समझ के नाफरमानी की ज़िंदगी गुजारते हैं, दुनिया बन जाए, बैंक बैलेंस बढ़ जाए, कारोबार बढ़ जाए, जायदाद बढ़ जाए। इस्लाम मना नहीं करता, न तिजारत से मना करता है, न कारोबार से मना करता है, न पैसे कमाने से मना करता है, बैंक बैलेंस बढ़ाने से भी इस्लाम मना नहीं करता। लेकिन जो कुछ भी कमा रहे हो, इस कमाने को ये ध्यान रहे कि कल अल्लाह रब्बुल इज्जत इसके बारे में पूछेगा तो जवाब क्या रहेगा हमारा। बस ये अगर ठीक है, हम जवाब दे ले जाएंगे अल्लाह रब्बुल इज्जत को, तो ठीक है, कोई मना नहीं है। माल कमाओ और माल ज्यादा से ज्यादा कमाओ, लेकिन चार सवाल कयामत के दिन होने हैं, उसमें एक सवाल अनमाल ही मिन ऐना
اکتسبہ وفیما انفقہ, کمایا کہاں سے اور خرچ کہاں کیا, اس کا خیال رہے. اگر اس کا جواب ہے تمہارے پاس اور صحیح ہے, تم سوچتے ہو کہ اللہ رب العزت چھوڑ دے گا, کوئی فکر کی بات نہیں. لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو ڈرو اللہ رب العزت سے, معافی مانگو, توبہ کرو, استغفار کرو. ایک حدیث اور بیان کر کے, یہ حدیث بھی صحیح ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 7 قسم کے لوگ ایسے ہوں گے عرش کے سائے میں اللہ رب العزت ان کو جگہ دے گا قیامت میں, جب کہیں سایہ نہیں ہوگا اور سورج سوانیزے پر ہوگا. آج سورج 1-2 میل نہیں, 10-20 میل نہیں, 2 لاکھ نہیں, 2 کروڑ میل دور سورج ہے, اور ہماری حالت کیسی ہو رہی ہے جبکہ جاڑے کا زمانہ ہے, اور جب سوانیزے پر ہوگا اور کہیں سایہ نہیں ہوگا تو اس وقت کا کیا عالم ہوگا, کیا ہم برداشت کر پائیں گے؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں 7 قسم کے لوگ ہوں گے کہ اللہ رب العزت ان کو اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ دے گا. کتنے پیارے لوگ ہوں گے, کتنے اللہ رب العزت کے دلارے لوگ ہوں گے. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو ان میں شامل کرے کہ پروردگار ہمیں عرش کے سائے کے نیچے جگہ مل جائے. رسول اکرم نے 7 قسم کے لوگ ذکر فرمایا, اس میں ورجل دعته امراۃ ذات حسب و جمال, ایک حسین خوبصورت بڑے خاندان کی لڑکی, نوجوان, حسن و جمال والی دعوت دے رہی ہے, موبائل پہ بلا رہی اور ذریعوں سے ڈورے ڈال رہی ہے, سب طرح کے حالات درست ہیں, پکڑنے کی کوئی بھی کہیں سے راہ نہیں نکل رہی ہے, بچ جائیں گے. لیکن وقال انی اخاف اللہ, لیکن یہ آدمی اس عورت کے اس بہکائے میں نہیں آتا اور کہتا ہے کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں, میں اللہ سے ڈرتا ہوں. اللہ کے ڈر نے اس کو اس برائی میں گرفتار ہونے سے بچا لیا. اگر ایسا ڈر اللہ رب العزت کا پیدا ہو جائے ہمارے دل میں تو ہماری دنیا بدل جائے. اسلام کا نظام گناہ اور ثواب کا 2 چیزوں پر اللہ رب العزت نے رکھا ہے, ایک آخرت کی پکڑ اور ایک اللہ رب العزت کا ڈر. ان 2 چیزوں میں اگر بندہ اپنی نظروں کے سامنے رکھے تو وہ ایمان والوں کی زندگی, کامیاب لوگوں کی زندگی, اللہ کے پیاروں کی زندگی گزار سکتا ہے. ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم ہمیشہ اپنی نظروں کے سامنے یہ بات رکھیں کہ ہمارا رب ہمیں دیکھ رہا ہے, ہمارا رب ہمیں دیکھ رہا ہے. نیکی کر رہے ہیں تو بھی, برائی کر رہے ہیں تو بھی, دنیا کی کوئی جگہ ایسی نہیں ہے کہیں بھی جہاں ہم اللہ کی نظروں سے چھپ جائیں. اسی لیے بعض عرفا نے کہا کہ اگر گناہ کرنا چاہتے ہو کرو, اجازت ہے, کر سکتے ہو, لیکن ایسی جگہ کرنا جہاں اللہ تمہیں نہ دیکھ رہا ہو. گناہ کرو لیکن ایسی جگہ کرو جہاں اللہ نہ دیکھ رہا ہو, اور اگر ایسی جگہ گناہ کرو گے جہاں اللہ دیکھ رہا ہے تو پکڑے جاؤ گے. آج اس موبائل کی وجہ سے کتنے فائدے ہیں, لیکن اسی کی وجہ سے کتنے بڑے بڑے مجرم گرفتار کیے جاتے ہیں, اور ساری ان کی ڈیٹیل نکل جاتی ہے, کب کس سے بات کی اور کیا بات کی. یہ تو دنیا والوں کا نظام ہے, اللہ رب العزت کا نظام, اس کی پکڑ. جو اس نے کہا کہ تمہارے کاندھوں پر بیٹھے ہوئے ہیں 2 فرشتے اور لکھ رہے, کہیں جا سکتے ہیں؟ کوئی چیز ہماری مالحاظ الکتاب لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها,
आदमी अपना नामा आमाल जब पढ़ेगा तो देखेगा हाय इस किताब को क्या हुआ। ला युगादिर सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा, कोई छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी कोई बुराई, कोई चीज़, कोई मामला, कोई बात ऐसी नहीं जो इसमें लिखी हुई ना हो। जब मामला ऐसा है, हमारी हर हर चीज़ लिखी जा रही है, तो हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत से डरना चाहिए। अल्लाह का डर ही हमें नेक इंसान बनाता है, अच्छा इंसान बनाता है, अल्लाह की रहमतों के काबिल बनाता है। अल्लाह की रहमतों, शफ़क़तों, इनायतों को हासिल करने के लायक बनाता है। परवरदिगार हमें और आपको जब तक दुनिया में रखे ईमान और सलामती के साथ रखे परवरदिगार, और जैसे उसने हमें अपनी रहमतों का वादा दिया है, वैसे ही परवरदिगार हमें अपने खौफ का भी हिस्सा अता फरमा दे कि हमारा ईमान कामिल हो जाए और हम बुराई से बच जाएं। अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत से डर और उसकी हकीकी मालूमात के उससे कोई चीज़ छुपी हुई नहीं है, ये चीज़ पैदा हो जाए तो हमारे अंदर नेकियों का जज्बा बढ़ जाए और बुराइयों का जज्बा ख़त्म हो जाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।